ये एक ऐसा मकड़ी है जो पक्षियों को भी खा जाता है। मिलिए बार्ड ईटर स्पाइडर से। ये है दुनिया का सबसे बिगेस्ट स्पाइडर जो साइज में काफी बड़े होते हैं, करीब 12 इंच के। और इस मकड़ी को गोलायथ बार्ड ईटर और गोलायथ टैरेंटुला नाम से जाना जाता है और ये काफी जहरीले होते हैं। ये मकड़ी आमतौर पर पक्षियों को तो नहीं खाते, पर कभी कभी इन्हें ऐसा करते हुए देखा गया है और ये ज्यादातर साउथ अमेरिका के उत्तरी भाग में पाए जाते हैं। तो ऐसे वीडियोस देखते रहने के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।